अरे तूनी बहन, देखो बहन, हमको एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है भाई। 1 महीने से मेरे पति का तनख्वाह नहीं मिला है और इधर बैंक में जो लाखों करोड़ों रुपए पड़े हैं, बैंक भी 4 दिन से बंद है। अब भाई मुझको 5,000 रुपए की आवश्यकता पड़ गई है, जो कि बैंक खुलते ही मैं तुमको सूद समेत वापस कर दूंगी। 5,000 रुपया तूनी बहन आप मुझको दे दो। मैं 4 दिन के बाद, चाहे जब भी बैंक खुलता है, मैं आपको 5,000 रुपए के बदले 6,000 रुपया वापस कर दूंगी, वो भी तुरंत।